309612। 612। हाँ। बहुत ही कमाल का फ़ोन है ये। ओवरऑल बॉक्स में कुछ ऐसा फ़ोन मिलेगा। ओवरऑल आपको फ़ोन, पिन एंड ये कुछ ऐसी केबल देखने को मिलने वाली है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लाइटनिंग केबल दी गई है। तो आई थिंक अनबॉक्सिंग कंप्लीट हो चुकी है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा एंड लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।